के 8 ऐसे स्टेशन हैं जिनके नाम सुनकर आप हंसने पर मजबूर हो जाएंगे। और आखिरी वाले स्टेशन का नाम तो बहुत ही खतरनाक है। नंबर 1 लोंडा जंक्शन जो कि कर्नाटका में है। नंबर 2 भैंसा रेलवे स्टेशन जो कि यूपी के आगरा में स्थित है। नंबर 3 काला बकरा रेलवे स्टेशन और ये पंजाब में पड़ता है। नंबर 4 पर है सुअर रेलवे स्टेशन जो कि यूपी के रामपुर जिले में पड़ता है। नंबर 5 पर है दीवाना रेलवे स्टेशन, ये हरियाणा में मौजूद है। नंबर 6 पर है कुत्ता रेलवे स्टेशन जो कि कर्नाटका में है। और नंबर 7 पर है बाप रेलवे स्टेशन। और जो आखिरी वाला रेलवे स्टेशन है उसका नाम पनौती रेलवे स्टेशन है।